तो बटुक भैरव अष्टोत्तर शतनाम स्तोत्रम जो हमने पढ़ा, उसका विनियोग होता है श्री बटुक भैरव नाम शतक अष्टकस्य आपदुद्धारण स्तोत्र मंत्रस्य बृहदारण्यो नाम ऋषिः बटुक भैरवो देवता अनुष्टुप छंदः ह्रीं बीजं बटुकायेति शक्तिः प्रणवः कीलकम् अभीष्टतां सिद्ध्यर्थे जपे विनियोगः ह्रीं रौं नमः शिवाय इति नमस्कार मंत्रः। बटुक भैरव का जो हमने जो अष्टोत्तर शतनाम स्तोत्र किया, उसमें ये जो स्तोत्र था बटुक भैरव का, वो है आपद उद्धारण स्तोत्र। कि जीवन में आपकी कोई आपदा आई हो, उसको दूर करने के लिए इनके ऋषि थे वो है बृहदारण्य। और बीज इसका जो है वो है भगवती का बीज रीम। और शक्ति कौन है? भगवान बटुक। प्रणव इसका कीलक है। और हर प्रकार की मनोकामना को पूर्ण करने के लिए बटुक भैरव शतनाम स्तोत्र का पाठ होता है। इसमें उन्होंने अंत में मंत्र दिया, रीम, उसी विनियोग में दिया है, रीम रोम नमः शिवाय इति नमस्कार मंत्र। तो बटुक भैरव का बड़ा शॉर्ट फॉर्म में मंत्र दिया। क्या ना मंत्र दिया? अब ये गूढ़ार्थ है, ठीक है। रीम रोम नमः शिवाय। तुमको इसको और छोटा करना है, रीम रोम हो गया। रीम रोम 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 रीम रोम। बड़ा करना है, रीम रोम नमः शिवाय रीम रोम नमः शिवाय रीम रोम नमः शिवाय रीम रोम नमः शिवाय रीम रोम नमः शिवाय। तुमको संपुट देना है, रीम रोम नमः शिवाय रोम रीम रीम रोम नमः शिवाय रोम रीम रीम रोम नमः शिवाय रोम रीम रीम रोम नमः शिवाय रोम रीम। ये मंत्र तुम पूरे सावन के महीने में जप सकते हो। ये बटुक भैरव का सबसे शॉर्टेस्ट गुप्त मंत्र, जो उनके स्तोत्र के विनियोग में ही आ जाता है। ठीक है, ये हमने पढ़ा था लेकिन मैं अर्थ नहीं बता पाई थी। तो रीम से कौन हो गया? भगवती भुवनेश्वरी, बाला भुवनेश्वरी। रोम से कौन हो गए? बाला भुवनेश्वर, बाल भुवनेश्वर। रीम रोम नमः शिवाय। शिवाय में शिव, शिव से शिवाय, और शिवा भी भगवती पार्वती। तो नमः शिवाय ये पंचाक्षरी मंत्र। तो ये मंत्र आप लोग कभी भी कर सकते हो। रीम रोम नमः शिवाय रीम रोम नमः शिवाय रीम रोम नमः शिवाय रीम रोम नमः शिवाय। जब हम शिव पुराण पढ़ते हैं तो उसमें कई बार ओम को पढ़ने की अनुमति नहीं दी गई है उसके अंदर। तो मैंने इसके ऊपर बहुत साल पहले एक छोटा सा शॉर्ट्स बनाया था कि ये शिव पुराण में दिया गया है। तो लोगों को थोड़ा सा आक्रोश भी आया, कुछ लोगों को, कि आप ऐसे कैसे बोल सकती हैं। भाई मैंने नहीं बोला। ओम, ये जो मंत्र है शिव पुराण के हिसाब से, ये जो दीक्षित होते हैं, द्विज ब्राह्मण, या जो द्विज होते हैं जिनका द्विज संस्कार होता है, वो उनके लिए दिया गया है। बाकियों के लिए नमः शिवाय मंत्र दिया गया है, ये पुराण में दिया। अब हमारे को तो आदत पड़ी हुई है बचपन से ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय पढ़ने की। अब सडनली बोलो ओम हटा दो, नहीं ओम नहीं पढ़ सकते, नमः शिवाय पढ़ो नमः शिवाय। तो वो ट्यून ही नहीं बैठता। नमः शिवाय, नमः शिवाय ट्यून ही नहीं बैठ रहा, बीच में ओम निकल ही जा रहा है ना। तो बड़ी सी ये हो रही थी। तो लेकिन ये जब तंत्रों में आ जाते हैं ना, तो तंत्र मेक्स इट वेरी इजी। तंत्र इज फॉर एवरीबडी। इसमें कोई जनेऊधारी है या जनेऊधारी नहीं है, कोई फर्क नहीं पड़ता। भाई तुम देवी के हो, तुम मंत्र लो, देवी का नाम लो, देवी के नाम से सब सिद्धि हो जाएगी। रीम रोम नमः शिवाय रीम रोम, अब ट्यून बनाते बैठो। रीम रोम नमः शिवाय रीम रोम नमः शिवाय रीम रोम। अभी तो सनी और पुनीता और सारिका है, तो कितने ट्यून बना देंगे इसमें। ठीक है। तो रीम रोम नमः शिवाय ये तांत्रिकों का मंत्र है। इसको तुम पंचाक्षरी जैसे भी ले सकते हो, और तुम इसको तुम आ, भैरव के मंत्र जैसे भी ले सकते हो। अब आगे चलते ध्यान में। वंदे बालम स्फटिक सदृशम कुंडलोद्भासि वक्त्रम दिव्याकल्पैर्नव मणिमने मयि किङ्कणी नूपुराढ्यै दीप्ताकानम विशदवदनं सुप्रसन्नं त्रिनेत्रं हस्ताग्राभ्यां वटुकमनिशं शूलदंडौ दधानम्। हम उन बटुकनाथ को प्रणाम करते हैं
कैसे दिखते हैं बटुकनाथ? कहते हैं स्फटिक सदृशम। स्फटिक, स्फटिक की माला होती है, बिल्कुल वैसे दिखते हैं। स्फटिक की माला एक तो क्लियर होती है, उसका कोई रंग नहीं होता है ना। लेकिन एक और बात होती है स्फटिक की माला में, उसमें जो रंग डालो वो रंग आ जाएगा। समझ आ रही बात? स्फटिक को आप सूर्य में डालो और स्फटिक में अगर वो होगा तो सूर्य की किरणें उसमें से आएंगी, तो उसमें से न जाने कितने रंग निकलेंगे। तो कहने का अर्थ है कि बटुक भगवान को आप किस रंग में बांधोगे? नीला रंग, काला रंग, ना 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 ना। बटुक भगवान का रंग स्फटिक के रंग है। जो भक्ति का रंग आपका चढ़ा है वही रंग में वो आपके सामने आएंगे। मेरे बटुक तो एकदम स्वर्णाकर्षण भैया, हमको तो एकदम सुनहरे अच्छे लगते हैं, हमको काले वाले नहीं अच्छे लगते। ठीक है ना? तो एकदम सुनहरे स्वर्णाकर्षण भैरव के रूप में आते हैं, सूर्य भगवान के जैसे। हाँ, विष्णु भगवान जैसे भी रंग लेकर के आ सकते हैं। तो वंदे बालम, वंदे बालम स्फटिक सदृशम, कुंडलो कुंडलोद्भासि वक्त्रम, दिव्याकल्पैर नवमणिमयै किंकणीनुपुराढ्यै। हम उन बटुकनाथ को प्रणाम करते हैं जो बाल रूप में है, जिनका स्वरूप स्फटिक के समान उज्जवल है, और जिनका मुखमंडल कुंडलों से दीप्तिमान है। तो एक तो सुंदर दिख रहे हैं स्फटिक ऐसे, और सुंदर सुंदर कुंडल पहन लिए हैं, तो गाल चमक रहे हैं, उस पर एक कुंडल की परछाई आ रही है, आय हाय कितने सुंदर लग रहे हैं। और तो और सुंदर सुंदर आभूषण पहन कर रखे हैं बटुक भैरव। मुकुट पहने हुए हैं, गले में हार पहने हुए हैं, और कह रहे हैं जब चल रहे हैं ना, तो उन्होंने पैरों में नुपुर पहन के रखे हुए हैं, और नुपुर पे ना किंकणी है, तो जब चल रहे हैं ना तो छम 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 आवाजें आ रही है एकदम। और जैसे ही वो पास में आते हैं तो कैसे दिखते हैं? कहते हैं अरे एकदम तेजोमय रूप हो गया है, एकदम उज्जवल, और मुख एकदम स्पष्ट दिखाई दे रहा है। कैसा है मुख? कहते हैं मुस्कुरा रहे हैं, अत्यंत प्रसन्नचित्त, तीन नेत्र वाले। और नजदीक आ गए, हाथों में उनके त्रिशूल है और एक दंड है, और वे अत्यधिक शोभायमान इस समय हो रहे हैं। आगे कहते हैं करकलित कपाल कुंडली दंड पाणि तरुणती मीर नीलो व्याल यज्ञोपवीतो क्रतु समय पर्याविघ्न विक्षिपित विक्षिपित हेतु जयति वटुकनाथ सिद्धिद साधकानाम। अब दूसरे में और ज्यादा क्लियर दिखाई दे रहे हैं। तो पहले दिखाई दिए स्फटिक के जैसे, फिर नजदीक आते गए हमारे। जब नजदीक आते गए तो हमने उनकी घुंघरुओं की आवाज सुनी, चिंग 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 चिंग, नजदीक आ गए। हमने उनके हाथों के दर्शन किए, त्रिशूल थे। हमने उनके नेत्रों के दर्शन किए, त्रिशूल दंड नेत्रों के दर्शन किए। और अभी हाथों में और कुछ है, करकलित कपाल कुंडली दंड पाणी। उनके हाथों में एक कपाल है, और कुंडलधारी दंडधारी उन्होंने एक दंड को धारण किया हुआ है। और अभी तक तो चमक रहे थे, लेकिन अब उन्होंने रंग बदला है अपना। कौन सा रंग? आहा, तरुणम अति तरुणी तिमर नीलो व्याल यज्ञोपवीतो। उन्होंने तरुण नीला रंग, मतलब बाल रूप में है, लेकिन उन्होंने नीला रंग, जैसे कृष्ण भगवान का रंग है नीला रंग, मोर का रंग है नीला रंग। कभी आप मोर के रंगों में देखो, पांच रंग है, ठीक है ना? तो वो रंग उन्होंने धारण किए हैं। तो तरुण, अंधकार के समान, नील वर्ण वाले, जो शाम के समय शाम होती है ना, कि थोड़ी सी सुनहरी भी है, थोड़ी सी रात्रि भी है, बिल्कुल वैसा वाला उन्होंने धारण करके रखा हुआ है। तो तरुण नील, एक सेकेंड, उन्होंने तरुण ततिमिर नीलो व्याल यज्ञोपवीतो, और उन्होंने व्याल व्याल यज्ञोपवीत धारण करके रखा है। व्याल यज्ञोपवीत यानी सर्पों से बना यज्ञोपवीत उन्होंने धारण करके रखा हुआ है। सर्पों से बना यज्ञोपवीत, क्यों? सर्प यानी काल, समय। समय को तो उन्होंने अपने कंधे पे लटके लटका लिया है। तो और एक बात कहने की है कि जब हम यज्ञोपवीत धारण करते हैं तो उसमें ब्रह्मा विष्णु महेश का की स्थापना होती है,
कहने का अर्थ है ब्रह्मा विष्णु महेश भी जिस जब एक युग युग बनता है तो उनकी ब्रह्मा विष्णु महेश की जो पोजीशन है वो भी बिल्कुल स्थायी मतलब बिल्कुल परमानेंट टेम्पररी होती है। तो कहने का अर्थ है कि उन्होंने ब्रह्मा विष्णु महेश को अपने यहाँ पर धारण करके रखा हुआ है टेम्परेरीनेस ऑफ लाइफ बताने के लिए। ठीक है। और कहते हैं क्या करते हैं, कर्तु समय सर्प विघ्न विक्षिप्त हेतु जयति वटुकनाथ सिद्धिद साधका नाम। कहते हैं भगवान भैरव कहाँ पर रहते हैं, जहां पर यज्ञ आदि क्रिया होती है। हमने कल ही बात किया था कि भगवान यज्ञ एक जो 64 नाम था उनमें उनके 12 स्वरूप की बात हुई थी। तो भगवान यज्ञवारा के रूप में यज्ञों में बैठे रहते हैं और यज्ञ यज्ञ की क्रियाओं में यदि कोई विघ्न आता है तो भगवान भैरव उन विघ्नों को नाश करने वाले हैं। और कैसे हैं, सिद्धिदा सिद्धियां देने वाले हैं, साधकों की इच्छा पूरी करने वाले। ऐसे बटुकनाथ को हम प्रणाम करते हैं। आगे कहते हैं शुद्ध स्फटिक संकाशम सहस्त्रादित्य वर्चसम नीलजीतम संका नीलजी अ, नीलजीमूत संकाशम नीलांजन समप्रभम। एक तरफ तो नीले थे, अब दूसरा कह रहे हैं शुद्ध स्फटिक संकाशम, जो शुद्ध स्फटिक के समान दीप्यमान है। और चमक आ रही है उनके अंदर, कैसी चमक, कहते हैं हजारों हजारों करोड़ों करोड़ों सूर्य, एक सूर्य नहीं करोड़ों सूर्य अगर आसमान पे खिल जाए तो जो जो रोशनी निकलेगी ना, कहते वो रोशनी इनकी रोशनी है। एक तरफ तो वो ऐसे चमक रहे हैं, फिर कहते नहीं लेकिन इतनी चमक हम देख नहीं पा रहे हैं भैरव जी। तो भैरव जी कहते थे ठीक है ये चमक मैं कम करता हूं, मैं तुम्हारे लिए नीला रंग ले लेता हूँ। बिल्कुल कृष्ण की जैसे, ठीक है ना। कृष्ण कैसे नीले रंग है, फिर उन्होंने पीताम्बरी पहनी है, बिल्कुल ऐसे। जब हमसे वो शुद्ध स्फटिक संकाशम वाला रूप हमसे हम देख नहीं पा रहे हैं, वो सूर्य की रोशनी इतनी ज्यादा तेज है कि हम देख नहीं पा रहे हैं, तो भगवान बोलते हैं बटुक भैरव ठीक है मेरे बच्चों, ठीक है तुम्हारे लिए मैं नील मेघ नील जीमूत संकाशम, मैं नील मेघ के समान श्याम वर्ण को धारण करता हूं। और हम देख नहीं पा रहे थे ना, हे भगवान हम आपके नेत्रों को देख नहीं पा रहे, कम से कम आपके नेत्रों को तो देख पाए। तो कहते हैं अच्छा ठीक है लो, तुम्हारे लिए मैं नीलांजन बन जाता हूँ। नी आंखें ऐसी एकदम कमल की जैसी, ठीक है। और उसमें भगवान अपने काजल लगा लेते हैं कि लो देखो अब मैं दिखाई दे रहा हूँ। समझ में आई बात। तो जब दर्शन होते हैं ना, तो दर्शन ऐसे ही होते हैं कि पहले चमकते हैं एकदम ब्रह्म तेज से, और फिर जब भक्त रोता है कि नहीं नहीं दर्शन दिला दो, आंखें देखनी है, कैसे दिखते हो दिखा तो। बोलते ले मैं अपने आंखें दिखाता हूँ, और काजल लगा के ऐसे भगवान आ जाते हैं। और हम कहते हैं भगवान आंखें दिख गई, थोड़ा और तो दिखाओ। तो क्या देखना चाहता है, आपके हाथ पैर देखना चाहते हैं भगवान, दिखाओ तो। अच्छा, फिर अपने स्वरूप का विस्तार करते हैं। ये पूरे ध्यान मंत्र में विस्तार है स्वरूप का। अष्टबाहु त्रिनयनम चतुर्बाहु द्विबाहुकम। बोलते कितने हाथ देखना चाहता है बोल। बटुक जी हमने पढ़ा था कि आपके 8 हाथ हैं, ले 8 हाथ दिखा देता हूँ ले। 8 हाथ में आ जाते हैं, 8 हाथ 3 नेत्र। अब आप उनके 8 हाथ देख रहे हो, आप बोल रहे हो नहीं नहीं, बिल्कुल अर्जुन वाली स्थिति हो जाएगी समझ लेना। आठों दिशाओं में दिख रहे हैं, 8 हाथ यानी आठों दिशाओं में हर जगह भैरव जी दिखाई दे रहे हैं। आप अर्जुन के जैसे हो गए, भैरव जी हर जगह आप दिखाई दे रहे हो, ये इतने बड़े बड़े आपके हाथ हैं, हर तरफ से आप ही संभाले हो भैरव जी, जरा हमारे जैसे बन जाओ ना। अच्छा ले चल ठीक है 8 कम कर देता हूँ, 4 दिशाओं में दिखाई दे रहे हैं। अब पूर्व में दिखाई दे रहे हैं, यहाँ दिखाई दे रहे हैं, यहाँ दिखाई दे रहे हैं, यहाँ दिखाई, चारों जगह उनके हाथ हैं। भैरव जी इतना नहीं घूम सकते भैरव जी, हमारे से बन जाओ ना। आप हमारे भाई हो, आप हमारे दोस्त हो, चल ठीक है बच्चे बन जाते तेरे ऐसे 2 हाथ वाले। अष्टबाहु त्रिनयनम चतुर्बाहु द्विबाहुकम। कभी कभी अब 2 बाहु वाले बन करके अब कहते हैं हो गया। नहीं आपका वो विश्वव्यापक रूप भी तो होगा ना कुछ, जैसे कृष्ण भगवान का था।
सुना है आप हरिहर के स्वरूप है ना? ले दिखा देता हूं। दश बाहु मथो गच्छ दिव्यांबर परिक्रहम। अब उन्होंने दसों दिशाओं में अपने को फैला दिया, और फैला करके 10 भुजाओं वाले अपने उग्र स्वरूप को, जैसे कृष्ण भगवान ने दिखाया है, आग निकल रही है मुंह से, 10 महाविद्याओं के साथ 10 दिशाओं में अब भैरव रूप में, 10 अवतार के रूप में अब भैरव जी फैल गए। 10 भुजाओं वाले उग्र स्वरूप में, और क्या धारण किया है? दिव्य दिव्यांबर परिक्रहम। दिव्य वस्त्रों को धारण किए हुए हैं। अब आप देख रहे हो उग्र रूप। अभी तक प्यारा रूप था, अभी उग्र रूप। उग्र रूप कैसा है? दंष्ट्रम विक्राल वदनम नुपुरारव संकुलम भुजंग मेखलम देवम अग्निवर्णम शिरोरुहम। दांत बड़े बड़े दिखाई दे रहे हैं, विकराल रूप। और इस समय वो बच्चों वाली रुंझुन नहीं है, पायल नहीं है। बड़े बड़े घुंघरू डाले हैं पैरों के अंदर। तांडव, शिव का तांडव जब होता है ना प्रलय के समय, भैरव जी तांडव कर रहे हैं, भैरव जी तांडव। भैरव तांडव स्तोत्र है। कल चिराग से बात हो रही थी तो चिराग बोल रहा है, माँ आप भैरव तांडव स्तोत्र समझाओ। मैंने कहा बेटा किसको समझाऊं, शिव तांडव भी समझ ले हम लोग। लेकिन अब ये जो संकेत आया ना इसमें, ये जो आप बटुक भैरव का स्वरूप देख रहे हैं, उसके ध्यान मंत्र में ये भैरव तांडव स्वरूप बता रहे हैं। विकराल दंष्ट्र, बड़े बड़े दांतों वाले, विकराल वदनम नुपुरार संकुलम, नुपुर बड़े बड़े उन्होंने डाले हैं। समझ लो कि एकदम एकदम ऐसे 10 दिशाओं में फैला स्वरूप है, और नाच रहे हैं। बड़े बड़े पैर हैं, आग लगी हुई है जैसे, लाल लाल। और क्या धारण करी है? कमर में धारण करी है सर्पों की मेखला। नृत्य ऐसा कर रहे हैं, सर्पों की मतलब काल को अपने कमर में बांध के रखा हुआ है, नृत्य कर रहे हैं। काल क्या बिगाड़ेगा, काल से भी जो परे। और चमक रहे हैं कैसे? अग्निवर्ण के समान, दीप्ति दूत जटा जूट वाले। तो अभी तो ऐसे शुद्ध स्फटिक संकाशम, फिर नील वर्णम बटुक भैरव, फिर अष्टभुजा, चार भुजा, द्विभुजा, दशभुजा, विक्राल सब रूप। और फिर अंत में ये सारा रूप समेटते हैं। स्वरूप का समापन होता है जब बटुक भैरव का, जब जब ध्यान मंत्र पढ़ते हैं। दिगंबरम आकृत शेषम बटुकाख्यम महाबलम खट्वांगम समम पांचश्च शूलम दक्षिणम भागतः दिगांबरम दिगांबरम कृतशेषम बटुकाख्यम महाबलम खट्वांगम सिपाशम च शूलम दक्षिण भागतः। अब भगवान जो है कि बिल्कुल दिगंबर रूप में, दिगंबर रूप यानी दिग यानी दिशाएं, तो हर दिशा में भगवान फैल गए। और सब कुछ अब प्रलय का समय है ना, तो अपने आप को उन्होंने शेष आभूषणों से अलंकृत किया है। शेष यानी शेष नाग की सैया पर, शेष नाग के मणियों से अब वो चमकते हुए हर जगह दिखाई दे रहे हैं। शेष आभूषणों से अलंकृत, अब कहते हैं वटुक नाम से विख्यात महाबलशाली है। और दक्षिण दिशा में खट्वांग पाश शूल धारण किए हुए, दक्षिण दिशा यानी यमराज की दिशा, कि प्रलय होता है ना, तो प्रलय के समय पर भगवान ने ये रूप धारण किया। सब कुछ प्रलय में आ गया, और भगवान यमराज की दिशा दक्षिण दिशा में अब शेषनाग की सैया के ऊपर आराम से लेटे हुए हैं। ऐसे ये बटुक, और उनके हाथों में है डमरुम च कपालम च वरदम भुजगम तथा आत्मवर्ण समोपेतम सारमेय समन्वितम। उनके हाथ में है डमरू, समय बदलने का संकेत। कपाल, सभी को उन्होंने अपने, जितने जीव प्रलय के समय गए सभी को उन्होंने अपने में धारण कर लिया है। और वरदम, आशीर्वाद दे रहे हैं। भुजगम, समय को, काल रूपी भुजंग को उन्होंने अपने पास धारण करके रखा हुआ है। आत्मवर्ण समोपेतम सारमेय समन्वितम,
आत्मवर्ण, अभी सब कुछ ब्रह्म में, आत्म में सब कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है। ऐसे भगवान बटुक जो काल भैरव के रूप में है, ऐसे भगवान बटुक को हम नमस्कार करते हैं। तो इनमें अलग अलग इनके आभूषण इत्यादि आए।